नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी। हमन आ गए हैं भेड़ पालन के बारे में जाने पर हमन जो है अभी महासमुंद जिला बसना क्षेत्र के ग्राम कोरी में पहुँचे हवन। तो यहाँ हमार बोबा जोन है रास्ता में ही भेड़ी चरात रही मन से मुलाकात करे हन। भेड़ पालन के बारे में इंटरव्यू दे बर तैयार हो गए हम। तो आओ चलते हैं पहले किसान भैया मन करा आ गए चल से ना। आओ नमस्कार बोबा। नमस्कार। काय नाम है तोर का? रंजीत मीरी। रंजीत मीरी कौन गाँव में रहता? अकोरी। कोरी में। हाँ। तोर जगह यहाँ देखत हन भेड़ पालन करे। कितना ठो भेड़ पालन है तोर करा अभी पालन करे दे में? 20-22 ठन है। 20-22 ठे। कितना दिन ले चालू करे भेड़ पाले के? ये 3-4 साल होते का। 3-4 साल होते है। अच्छा, पहली जब शुरुआत करे तो के ठले शुरुआत करे हस? ये पहले एक ठन ली। एक ठले चालू करे अभी 20-22 ठे है ना? हाँ। 3-4 साल हो गए। कितना के बेच डाले हो अभी तक? हाँ, बहुत बेचा गया है। वो कम से कम 20-30 हज़ार बेचा गया है। अच्छा, 20-30 हज़ार बेचा गई। तो अच्छा में मुनाफा है कि नहीं बाबा? आहे आहे। अच्छा मुनाफा है। हाँ। तो मेरी वो आपसे बात कर जैसे आना बात कर जब जो एक दिन शकल नहीं ले पहुँच कर। तो वो बताए अभी जो है 4 साल हो गए एक ठले पालन कर रहे हैं। हाँ। अभी तो 20-22 ठो है ना? हाँ। कितना के बेच डाले हो अभी तक? बेचा की सोई 50-60 की। 50-60 के बेचा की सोई। हाँ। अच्छा, जैसे हमला जो है सर्दी बुखार खांसी वगैरह आते के लिए आप मन का उपाय कर दो? घरेलू इलाज? घरेलू इलाज और डॉक्टर बोला होगा। अच्छा। हाँ। अब घर में कछु नहीं करस का? घर में दवाई पानी चूरत हो पियात हो घोले। दवाई का चूरत है जैसे खांसी हो सके हमला? ये मल्ला निर्गिली रुक के पान। अच्छा। तुलसी पान। हाँ डोरी तेल। हाँ। सरसों तेल। हाँ। और सूरा तेल। और ये क्या कहते हैं पिपरा आड़ी। अच्छा। हाँ, सर्दी खांसी पर उत्कल लगा के चूरों को पिया था। अच्छा, तो हमला कितना पिला रहा थे हमला? मैंने वो 5-5, 6-6 ml। 5-6 ml मतलब देख के वजन हिसाब से? हाँ, वजन हिसाब से। हाँ, चलो बात करबो। तो मतलब 5-6 ml पिलाता हूँ बोला था है ना? हाँ। तो इसे बिक्री में बात करबो तो कौन सा महीना में ज़्यादा बिकता? अब महीना लकाल का बेगा भी इधर 6-7 पट बेचे हाँ अभी। हाँ। हाँ। और एक ठो मिलछा रही एक ठो बड़े रही छेरी। हाँ। ओहले बेचे हाँ। हाँ। महीना में मतलब जब भी मन चल लागे ले पैसा नहीं कहले बेच दे है ना? हाँ, पैसा की जरूरत हुई तहाँ बेचेगा। हाँ। और बाढ़ेल तो बेचबे और छोटे काल बेची। हाँ। तो परिवार में कतका झरत होगा? हमन 5, 6, 10, 11, 12, 13, 14। हाँ, 14 आदमी हैं। 14 आदमी। 14 आदमी खेती खार कितना है वो बा? नहीं, ये 2 एकड़ हैगा। 2 एकड़ है। आ एक अलावा घर में और कुछ काम करत हो? हाँ, घर में और का किसानी काम गा। किसानी काम करत हो? हाँ। तो भेड़ पालन अभी तो करे तो तुला बढ़िया लागत है नहीं? हाँ। अच्छा, मतलब एकर फायदा ही नहीं? अच्छा का फायदा है फायदा है। अच्छा, ठीक। इला पाल लेबे और रोगे मांदे बाँच जही था। हाँ। फायदा चेगा। इमें भेड़ में का रोग ज्यादा आथेगा? इनमें का सर्दी खांसी। हाँ। और सर्दी खांसी है ना? सर्दी खांसी आथे। हाँ। अच्छा, इनमें डॉक्टर जो है टीका लगाना आथे के लिए पैसा लेथे के नहीं लाए? फ्री वाला टीका कबो लगे है नहीं? फ्री वाला नहीं लगी से वो अच्छा। पैसा दे के करवा था। अच्छा। एक ठेल इंजेक्शन 30 रुपया। एक ठे इंजेक्शन 30 रुपये। फ्री वाला कभू नहीं मिले है? हाँ। आप मन देख सकते हो बार सुनेला देखेला मिलते कि हमारे छत्तीसगढ़ में ऐसे किसान मन है जिन भेड़ बकरी पालन करे हैं ओमन करा जो है अभी तक कोई इंजेक्शन जो है फ्री में टीका वगैरह नहीं लगत है ना? हाँ। लेकिन तो गवर्नमेंट से भेजा जाते है बीच में कोई करा घपला हो जाते है ऐसे बोलना है। नहीं, अभी वो जो सरकारी वाला आए रही। हाँ। वो दे हमारे गाँव के बीच गली में लगई। हाँ। तो वहाँ कोटवार भी आके हका निधि से हम खबरें नहीं पाए तो कथे ले पता नहीं चले के? पता नहीं चले कि नहीं लगे कि हमार में। अच्छा। गरवा बैला छेरी मेरी कछु नहीं लगे की। हाँ। ठीक। तो मैं तोर कर एक ठले पालन करके अभी जो 20-22 हो गए है ना? हाँ। तो ते का और जैसे तोरा लोन के रूप में सरकार दिया जाही। हाँ। सरकार दे तो भेड़ पालन करो बकरी पालन करो कहीं तो का लेना चाहता कि नहीं बाबा? हाँ, चाहानी का। अच्छा। हाँ, अब मैं तो कछु पूछा नहीं सको बाबू। हाँ। और धीरे धीरे उस माला चरा आत हूँ। हाँ। 4-5 साल हो गए, 3 साल। जैसे ही बेचना है। हाँ। ये दिला कैमरा में पास में जा ना तुरंत जा।
एला जैसे बेचना है हाँ। के लिए का रेट में जाएगा? यह हाँ 4000 5000 यही। 4000 5000 में जाएगा। हाँ, अच्छा। 4.5 वो भी 5 मियारी का है ना? हाँ म्यारी है। अच्छा 4000 5000 दही बोला था। हाँ ठीक ठीक ठीक। एकर अलावा जैसे तोला भी बूढ़ा पेंशन मिला थे नहीं मिला थी। नहीं मिला थे? नहीं मिला था। फार्म डाले हैं कि नहीं? डाले होगा 4 साल हो गए। एक एक साल में एक फार्म डाले हो। शिविर लगते आते हैं तहसीलदार। अब अरे हाँ तुरंत करो तुरंत मिलेगा। कहाँ गेंदा के ओकर पता नहीं। तहसीलदार अरे के घोले और वो फार्म सचू सरपंच बिल्कुल घटिया करके रख देते हैं। अच्छा तोर उम्र कतका होगी सही? मोर 67 साल। 67 साल। आप न देख सकते हो कई ऐसे हमारे जो बुजुर्ग सियान है मतलब पेंशन मिलने के जो है मन एमन की उम्र भी हो गए है लेकिन एमला जो है फार्म वाम डाल चुकी है एमला जो है नहीं मिल पाते है। अच्छा ठीक ठीक। एमन के जो डोकरी डोकरा दोनों के हमार हो गई ही। अच्छा। फार्म भरा गई हाँ, लेकिन नहीं मिला थी। हाँ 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 हाँ। भेड़ पालन जैसे करे तो एक शेड ला कैसे बनाएगा घर लाकर? घर ला आप नीचे फ्लोरिंग है कि हाँ नीचे फ्लोरिंग है। नीचे फ्लोरिंग है सीमेंट के है ना? हाँ, हाँ, हाँ। और ऊपर है छत है? ऊपर खपर छानी है। ऊपर खपर छनी तो सीमेंट में कुछ परेशानी नहीं आए वो बा? नहीं आए नहीं आए। वो धो दे ज़्यादा बाहरे बनी लागत हो ही। हाँ नहीं वाला वो बीच ला नाली कर दे थान। हाँ, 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 जैसे पेशाब पानी हो इसके लिए वो नाली में चलते थे हाँ हाँ। और बाकी सूखा रहते वहाँ आगे बुते पड़तेगा। अच्छा ठीक ठीक ठीक। तो और भेड़ मन एक साल में के घा बच्चा देते? 2 घा। 2 घा मतलब हर 6 माह में? हाँ हाँ अच्छा 2 घा बच्चा देते हैं। हाँ दूधी पट हाँ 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 हाँ। दूधी ठन देते हैं। दूरी पर देते। हाँ अभी तोर कर 22 ठे है एक ठेले चालू करता 4 साल हो गए। हाँ। अगले साल अब वो नहीं बेचबे के लिए कतका हो जाही? वो बहुत बार यही गा कतका हो जाही ताले? उसने अब एक साल में 2 टोपिला देते हैं। हाँ 5 टन म्यारी जन्मिन के लिए हाँ हाँ 5 दूनी 10 हो था। गए। हाँ हाँ तब ए अब 22 ठा फिर का। नहीं, फिर 6 महीना में 10 था। हाँ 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 हाँ। वो 26 ठा हो गए। 26 हो जाही। हाँ 26 हाँ हाँ हाँ। और ये 22 ठा है। ये 22 टन। हाँ ठीक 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 ठीक। कहा जाए तो 50 के आसपास हो जाही है ना? हाँ हो जाही। अगर कोई भी एती उती हुई के लिए हाँ हाँ आप मन देख सको तो काफ़ी हमारा बुबा जो है अच्छा मन जो है इंटरव्यू दिन है भेड़ पालन के बारे में और बताइन है। नया किसान ऐसे पालना चाहते हैं तो कब चालू कर सकते हैं आप उनके हिसाब ले? नया किसान पाली तो ओकर मर्जी है वाला गाँव मैं कैसे बताऊँ। नहीं नहीं बताना का कौन सा महीना में अच्छा रहते? जैसे बरसात में अच्छा रहते कि गर्मी में अच्छा रहते? नहीं गर्मी में अच्छा रहते। गर्मी में अच्छा रहते। हाँ, हाँ। अच्छा क्या खेले पालन करना चाहिएगा? अभी जोन है अभी जो दे पूस मांग तुमन का कथो जनवरी फरवरी का हाँ, कथो हाँ, तो अभी पूस में मांग में भरबे ना। हाँ तो ठीक रही। अच्छा हाँ जनवरी फरवरी मतलब फरवरी मार्च में। हाँ हाँ आप मन देख सकते हो अभी जो है नया किसान अगर कोई पालना चाहत हो तो फरवरी ये पूस मांग बोलो थे मोला भी याद नहीं है शायद फरवरी मार्च हो सकत है। इनमें आप मन पालन कर सकत हो। वीडियो कैसे लगी संगवारी हो लाइक सब्सक्राइब कमेंट कर बड़ झन भूला हूँ। चैनल में पहली बार तो सब्सक्राइब जरूर करूँ। ऐसे वीडियो आप मन लगातार चैनल के माध्यम में देखे बर सुने बर मिलत रही। तो आज के लिए इतना ही बस। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत जय छत्तीसगढ़।